सभी के सामने एक बार फिर से उपस्थित हूँ नई नई खबरों के साथ न्यूज मोमेंट की तरफ से, और स्वागत करती हूँ आपका न्यूज मोमेंट हिंदी में। तो बढ़ते हैं खबरों की तरफ। आसनसोल के अभिनव शाव ने खेलो इंडिया गेम्स में जीता सिल्वर मेडल। आदमी ने किया पुलिस के सामने आत्मसमर्पण। अंतरजातीय विवाह के संबंध में बेटी की थी। हायर सेकेंडरी रिजल्ट ऑनलाइन देखने के लिए समय में बदलाव। हायर सेकेंडरी परीक्षा परिणाम ऑनलाइन देखने का समय आधे घंटे के लिए टाल दिया गया। पहले कहा गया था कि छात्र शुक्रवार 10 जून को सुबह 11:30 बजे ऑनलाइन परिणाम देख सकेंगे, लेकिन उस शेड्यूल में थोड़ा बदलाव किया गया। WBCHSC बोर्ड 12th रिजल्ट 2022 ऑनलाइन परिणाम अब दोपहर 12 बजे से देखे जाएंगे, न कि 11 बजे। इस आशय की अधिसूचना बुधवार को उच्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी की गई। उच्चतर माध्यमिक परीक्षा के परिणाम शुक्रवार 10 जून को प्रकाशित किए जाएंगे। परिणाम आधिकारिक तौर पर उच्चतर माध्यमिक शिक्षा परिषद द्वारा सुबह 11 बजे प्रकाशित किए जाएंगे। उसके बाद छात्र अपना परिणाम ऑनलाइन जान सकेंगे। WBHS रिजल्ट 2022 चेक करने के लिए, हायर सेकेंडरी का रिजल्ट जानने के लिए आप इन वेबसाइट पर नज़र रख सकते हैं जो हमारी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। आसनसोल में सड़क हादसे में एक की मौत, लोगों ने किया सड़क जाम। दिस न्यूज इज स्पॉन्सर बाय PSJ TBS आसनसोल। प्ले स्मार्ट, प्ले अपिक। आसनसोल साउथ थाना अंतर्गत GT रोड पर गोपालपुर के निकट गुरुवार की सुबह एक वाहन के धक्के से सड़क पार कर रहे एक व्यक्ति की मौत हो गई। मृतक की पहचान स्थानीय चाय दुकानदार के रूप में हुई है, जिसका नाम राजू साहु, उम्र 48 वर्ष बताया जा रहा है। घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने मुआवजे की मांग पर GT रोड को जाम कर दिया। आइए सुनते हैं। এখানে সকালবেলা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এখানকার কোনো গাড়ি নিয়ম মতো চলে না, বাঁদিকে গাড়ি ডান দিকে চলে আসছে, ডান দিকে গাড়ি বাঁদিকে চলে আসছে। আর এই চায়ের দোকান মানে অজয় দোকানের সামনে ছেলেটা পাশে হেঁটে যাচ্ছিল দোকান খোলার জন্য, তাকে মেরে দিয়ে বেরিয়ে গেছে। আর এটা হামেশাই হয়ে যাচ্ছে, আর এটার জন্য দায়ী হচ্ছে পুলিশ। কি বলবো, তার নামটা কি ছিল? রাজু সাউ। উনি আজ সকালে দোকান খুলতে যাচ্ছিলেন, একদম রাস্তার ধার দিয়েই যাচ্ছিলেন উনি। তো একটা চার চাকা এসে মানে বোলেরো বা স্কর্পিও হবে, ওই গাড়িটা এসে এমন মেরেছে। যে গাড়িটা মানে মেরেছে তার নম্বরটা আপনি দেখছেন? পাওয়া গেছে, কিন্তু পুলিশ বলছে আমরা ধরতে পারছি না। এটা কখনো হয়? ধরতে পারছে না, এত CCTV লাগানো রয়েছে, তার নাম্বার পর্যন্ত আমরা দিয়েছি। কোন ঘটনা হয়েছে? সকালবেলা 6:30। থ্যাংক ইউ। আপনার জন্য আমরা বলে যাচ্ছি, ফার্স্ট হচ্ছে রুপান ব্রিজ কোম্পানি, এরা তো বলা সত্ত্বেও লাইট নেই, এতদিন পরে একটা লাইট লাগা আছে। অন্ধকারে যে কোনো সময় এত স্পিডে এবারে বাম্পার করা, বাম্পার করার পর হচ্ছে সাইকেলগুলো বাম্পারকে অ্যাভয়েড করার জন্য সাইড দিয়ে যাচ্ছে। আজকে যে দুর্ঘটনাটা ঘটেছে আমি জানি না, দেখিনি তো সঠিক,
কিন্তু বলছে যে সাইডে ভদ্রলোক ছিল অতি পরিচিত আমার খুবই কারো মানে ওনার নিতে কি প্যাথেটিক আমার কাছে সে বলে বোঝাতে পারবো না উনি আসছেন ওখান দিয়ে দোকান ঘুরলেন একটা উইকি হারিয়েছে মেরে দিয়ে মানে স্পটে এখন মারা গেছেন তারপরে এরকম যে দীর্ঘদিন ধরে আমরা করছি আর এখানে পোকাই হয় প্রায় প্রায় অ্যাক্সিডেন্ট হয় মানে মোটরসাইকেল অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে এই পটে দূর কিছুদিন আগে ওইখানে একজন মারা গেল এটা সমাধান না আমরা এটা সমাধান আমাদের পুরো কাছে দাবি থাকে এবং সব মানুষ সত্যিটা বলেছে দিদি আপনি যেটা করবেন এবং যে মারা গেছে যে গাড়িতে মেরেছে তার যেন উপযুক্ত ক্ষতিপূরণ যদিও মৃত্যুর কোনো ক্ষতিপূরণ হয় না মানুষটা চলে গেল ক্ষতিপূরণ হবে না কিন্তু পায় তার ফ্যামিলি যাতে একটু সার্ভাইভ করতে পারে তার জন্য যে ক্ষতিপূরণ তাকে দিন আসানসোল সাউথ থানা কে ওসি আপনাদের যে ডিমান্ডটা আছে অত্যন্ত ন্যায্য ডিমান্ড আমি আপনাদের পক্ষে আছি যেটা ঘটনা ঘটেছে আমার বাড়িতেও হতে পারে আমি দুঃখিত আমি যা যা করতে হয় আপনারা আমাকে যেগুলো মুখে বলছেন আমি আপনাদের হয়ে বলছি মুখের কথার কোনো মূল্য নেই আপনারা তুলে নিন আমি এখানে বসে রয়েছি আপনাদের ছেড়ে যাচ্ছি না আপনারা তুলে নিন যেটা কন্ডিশন দেবেন আমি রিসিভ করে দিয়ে দিচ্ছি যদি না হয় আপনারা তার জন্য আমাকে ধরবেন আপনার না ফাটা রাখবেন আমাকে সময় দিতে ঠিক আছে আমি বলছি একজন মারা গেছে ওদের পক্ষে আছি ঠিক আছে দিদি আপনাকে বৌদি ঠিক আছে और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद स्टेप इन रेनबो ड्रेसेस फॉर ऑल टाइप्स ऑफ किड्स वियर बस्तीन बाजार मोड़ जीटी रोड आसनसोल रेनबो बिग शॉप ऑल वैरायटीज ऑफ लेडीज वियर मेंस वियर and suit pieces are also available. Bastin Bazaar, GD Road, Asansol. Contact number 0341-222-1590. Rainbow Big Shop. KNU में खुलेगा UPSC की तैयारी के लिए कोचिंग डीएम ने कहा दिस न्यूज स्पॉन्सर बाय मोशन दुर्गापुर सेंटर एडमिशन ओपन जिलाधिकारी ने आसनसोल स्थित काजी नजरुल विश्वविद्यालय और रानीगंज के ब्लॉक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का दौरा भी किया जिलाधिकारी ने आसनसोल जिला अस्पताल गए और सबसे पहले सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर निखिल चंद्र दास व डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट कनक रॉय से मिले वे अस्पताल के सब कुछ निरीक्षण किया उन्होंने सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल भवन और पुराने भवन समेत पूरे अस्पताल परिसर का जायजा लिया जानकारी लिया कि अभी अस्पताल का चिकित्सा ढांचा कैसा है यह पता लगाने की कोशिश की कि क्या मरीजों को कोई परेशानी है उनसे बात भी की ADM डॉक्टर अभिजीत दे ने बताया कि DM के नेतृत्व में जिला अस्पताल विश्वविद्यालय और रानीगंज स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण किया गया वहां क्या क्या आवश्यकता है इसकी जानकारी ली गई संबंधित विभाग को इन कर्मियों को पूरा करने का प्रस्ताव दिया उन्होंने बताया कि विश्वविद्यालय में IAS और IPS की परीक्षा की तैयारी के लिए स्टडी सर्कल खोला जाएगा लेकिन यहाँ पर विद्यार्थियों की भर्ती कैसे होगी इसके लिए अभी तक सरकार की ओर से कोई दिशा निर्देश नहीं आया है यह सरकार ही तय करेगी और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद लेडीज वियर के एक्सक्लूसिव शोरूम स्टाइल ए हाउस ऑफ फैंसी लेडीज वियर महिलाओं का पसंदीदा शोरूम स्टाइल ए हाउस ऑफ फैंसी लेडीज वियर नई डिजाइन की कलेक्शन लेटेस्ट स्टाइलिश फैंसी ड्रेसेस वो भी बाजार से वाजिब दरों पर है एक्सक्लूसिव सूट पीस लहंगा ब्राइडल वियर और रेडीमेड ड्रेसों का संभार सब एक से बढ़कर एक स्टाइल तो फिर इस बार ईद में छा जाए इसराइल के कलेक्शन अपनाएं इसराइल अ हाउस ऑफ फैंसी लेडीज़ वियर
बस्तीन बाजार रोड आसनसोल। कॉल 760-2923। आसनसोल के अभिनव शाव ने खेलो इंडिया गेम्स में जीता सिल्वर मेडल। आसनसोल के युवा शूटर अभिनव साव ने एक बार फिर शानदार प्रदर्शन कर सिल्पांचल वासियों का गौरव बढ़ाया। दिल्ली में आयोजित खेलो इंडिया गेम्स में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में अभिनव ने सिल्वर मेडल जीता है। उनके प्रदर्शन पर दादाजी रामचंद्र साव, स्कूल के प्रिंसिपल रवि विक्टर, NRAI उपाध्यक्ष VK ढल, SBFCI महासचिव जगदीश बागड़ी ने खुशी जताते हुए सिल्पांचल के लिए गौरवशाली क्षण बताया है। VK ढल ने कहा है कि आसनसोल के अभिनव शाव शिल्प पूरे सिल्पांचल के लिए गौरव की बात है। अभिनव ने लाखों सिल्पांचल वासियों का सिर गर्व से ऊंचा कर दिया है, उससे हमें बड़ी आशा है। और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। Admissions open now at St. Christopher Mission School, run by Anglo-Indian Society, affiliated to CBSE Delhi. Special features are low affordable fee structure, smart class, well-trained teachers, indoor-outdoor games, transport facility, co-curricular activities, classes from nursery to 12. It's time for your child to explore the creativity. Thank you. आसनसोल में सिद्धू मूसेवाल की शरण सभा का आयोजन। आसनसोल के 12वें वार्ड गोविंद नगर वासियों ने बुधवार की रात पंजाबी गायक सुखदीप सिंह सिद्धू मूसेवाला की हत्या का विरोध करते हुए मोमबत्ती जलाकर श्रद्धांजलि दी। 29 मई गायक सिद्धू मूसेवाल की हत्या पंजाब में अपराधियों ने गोली मारकर कर दी थी। इसी का विरोध में उनके परिवार के पास खड़ा रहने के लिए आसनसोल गोविंद नगर वासियों ने पंजाब सरकार से मांग की है कि दोषियों को तुरंत गिरफ्तार कर कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। आज के हमारे अपना सबई जान 10 दिन आगे पंजाब एक सिंगर सुखदीप सिंह सिद्धू मूसेवाल पेंड पंजाबे जे गायक छिलेन तार মার্ডার হয়ে গিয়েছে করা হয়ে গিয়েছে। তো এই জন্যে আমরা ওই যে ইয়ংস্টার যত মিলে আমরা একটা শ্রদ্ধাঞ্জলি একটা করেছি, কেন পাঞ্জাব তো এত দূর আমরা যেতে পারলো না। তো সেই জন্যে আমরা এখানে যতজন আছি ইয়ংস্টার এই গুরুদুয়ারার কাছে ক্লাবের ছেলেরা যত ইয়ংস্টার স্ত্রী সাসাং যত আছে সব মিলে আমরা একটা ছোট অনুষ্ঠান করলাম। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন কি একটা শ্রদ্ধাঞ্জলি আমরা সব দিয়েছি। তো ওর জন্যে আমরা খুব দুঃখিত আর রিকোয়েস্ট করছি সবাইকে কি এরকম কোনো ঘটনা যাতে না হয়, কেন কার ছেলের কোনো বাচ্চা কোনো বাবার কোনো ছেলে কোনো বোনের তার ভাই যাতে এরকম মারা না যায়। তো আমরা রিকোয়েস্ট করি যে কোনো নিজেদের মধ্যে কোনো ঝুট ঝামেলা আছে ওটা আমরা বসে সলভ করে নিই, কেন কি একজনের যদি ওর একটাই ছেলে আর কেউ নেই ওটাও মারা গেল, হ্যাঁ তো ওর জন্য ওর পরিবারের খুব কিন্তু এই বয়সে কিন্তু খুব কষ্টই ওই জীবনটা ফেরাবে। সো আমাদের সবাইকে রিকোয়েস্ট নিজেদের মধ্যে যে কোনো একটু যদি ঝুট ঝামেলা থাকে তো কমতে কম এরকম মার্ডার হয়ে যায় বা কাউকে মেরে দিয়া এটা ঠিক নয়। তো আমরা একটা শ্রদ্ধাঞ্জলি আজকে ওনাকে দিয়েছি। তো সবই পাঞ্জাব সরকারের নিশ্চয়ই আমরা আবেদন করব যে ওর মার্ডার করেছে তাকে যেমন শাস্তি হোক, যেমন তাতে কি আরও এমন কোনো ঘটনা ভবিষ্যতে যদি না হয়। আমার নাম সোহন সিং, গোবিন্দনগর নিবাসী। ওয়াহেগুরুজি কা খালসা, ওয়াহেগুরুজি কি ফতেহ। বহুত হি দুঃখ ভরি বাত হ্যায় যো আজ পঞ্জাবকে সিদ্ধু মূসেওয়ালে আমারে বীচ মে নাহি হ্যায়। হাম সবই মাতাওঁ বহনো ভাইয়ো ভাইয়ো কো বহুত হি দুঃখ হ্যায় কি আজ ও আমারে বীচ মে নাহি হ্যায়। ফির ভি হাম আপ
आपके लिए, सिद्धू मूसेवाले के लिए, हम सब ने मिलकर उनके लिए यही अरदास करनी है कि वो आज भी हमारे साथ हैं। उनके माँ बाप को हम उनके माँ बाप से हम लोग यही विनती करते हैं कि जब भी उनको हमारी ज़रूरत पड़े, हम सिख समुदाय उनके साथ हैं, हर कदम में उनके साथ रहेंगे। और हम उनके लिए इंसाफ मांगते हैं कि हम उनके बच्चे के लिए हमें इंसाफ चाहिए। जो भी इतनी बड़ी गलती हुई है उनके लिए हमको बहुत जल्दी इंसाफ चाहिए। उनका बेटा वापस तो नहीं आ सकता, लेकिन हम उनके लिए इंसाफ मांगने के लिए सिख समुदाय सभी उनके साथ है। बस इतनी सी बात है हमारी। बस आपका नाम? मेरा नाम हरजीत कौर है, गोविंद नगर बंगाल से। और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। कंप्लीट योरसेल्फ विद सलीका। सलीका कलेक्शन, होलसेलर एंड रिटेलर ऑफ सलवार सूट पीसेस, लहंगा, गरारा। कॉन्टैक्ट सलीका कलेक्शन इन बस्तीन बाजार आसनसोल 1। कॉन्टैक्ट नंबर 8509608588। बयालीसवे आसनसोल चैलेंज ट्रॉफी नॉकआउट फुटबॉल टूर्नामेंट 2022 का औपचारिक उद्घाटन तुम्हानी केलोजोड़ा फुटबॉल ग्राउंड में 16 फुटबॉल टीमों के साथ हुआ। चितरंजन देशबंधु संघ इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि थे। सौमित्र प्रतिम प्रधान, पश्चिम बर्धवान जिला परिषद सदस्य असित सिंह, पश्चिम बर्धवान वन अधिकारी पूजा मंडी, बाराबनी पंचायत समिति अध्यक्ष माला बौरी, तुहीन मुखर्जी, दिनेश दास, निर्मल सरकार बाराबनी थाना, SI देव, श्री चक्रवर्ती, जमानी ग्राम पंचायत प्रमुख रमा सिंह, जाम ग्राम पंचायत प्रमुख सब राउत उपस्थित थे। सब खेल मनोई है एक भलो बेपार आसानसोल खेला बाराबनी हो आगे बच्चों मन एखे हो कैक बस होनेक बहर दल एखे अंशग्रहण करमानी बराबरी क्योंकि बाराबनी मानुष फुटबल खेला देखते बहुत भलोबाशे अनेक भलोबाशे हमें पानरिया हमारे खेला है प्रचुर मानुषे भीड़ है जो जैगा से बाराबनी फुटबल क्योंकि एक आकर्षण बांगाली शुद्ध एखान ना पूरा पश्चिमबंगे তাই অনেক আদিবাসী দেখলাম প্রচুর আদিবাসী ছেলেরা কিন্তু ফুটবল টুর্নামেন্টে অংশগ্রহণ করছে এবং খেলাটাকে ম্যাক্সিমাম আদিবাসী বাঁচিয়ে রেখেছে। তাই ফুটবলের যাতে আরও ভালো হয় পরবর্তীকালে সবসময় আমরা আপনাদের পাশে আসি, আমাদের MLA তো সবসময় আছে। এই ফুটবলের শুভ কামনা করে আমি এখানে বক্তব্য শেষ করছি। আর অধিক খবরো কে লিয়ে বনে রইয়ে হামারে সাথ, মিলতে হ্যায় ছোটে সে ব্রেক কে বাদ। রেখা ম্যাচিং, सभी प्रकार के सभी रंगों के मैचिंग पॉपलिन रूबिया फैंसी दुपट्टे और फैंसी ड्रेस मटेरियल्स के लिए रेखा मैचिंग पधारें। TP मार्केट आसनसोल, मोबाइल नंबर 9635640012। मुख्यमंत्री के साथ रह रहे माँ से तुलना करने के संदेश के लिए आभारी हैं रेनू खातून। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बुधवार दोपहर रेनू खातून के पक्ष में रहने का संदेश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार रेनू के लिए उपयुक्त काम, चिकित्सा खर्च और कृत्रिम अंग उपलब्ध कराएगी। दुर्गापुर के एक निजी अस्पताल में भर्ती रेनू ने मुख्यमंत्री का आभार जताया है। घटना में 2 लोग गिरफ्तार किया गया है। पता चला है कि जब रेनू खातून का हाथ कट गया तो वे शेर मोहम्मद के साथी थे। पुलिस बंदियों से पूछताछ कर रही है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक शेर मोहम्मद ने उन्हें हायर किया था। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री की बातें सुनकर उन्हें बहुत खुशी हुई। मैंने नहीं सोचा था कि वह इतनी जल्दी मेरे लिए इतना सोचेंगी और एक साथ इतने सारे फैसले लेंगी। मैं बहुत छोटा हूँ अपने बच्चे के बराबर। मैं अलग अलग समय पर सुना और देखा है वह राज्य के सभी लोगों की कितने परवाह करती हैं, सबके लिए कुछ ना कुछ करती ही हैं। रेनू ने कहा है कि मैं उनका शुक्रिया अदा करने के
उन्हें छोटा नहीं करना चाहती, चाहती हूँ कि वो मुझे शक्ति दे, लेकिन फिर से मैं हमेशा के लिए आभारी हूँ, उन्होंने मेरे लिए इतना सोचा। और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। न्यूज मूवमेंट प्रेजेंट यूट्यूब चैनल फॉर न्यूज इन बांग्ला उर्दू इंग्लिश एंड हिंदी। नियामतपुर थाने में रक्तदान शिविर का आयोजन, जहां एकत्र किया गया 40 यूनिट ब्लड। नियामतपुर थाने में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जहां 40 यूनिट रक्त एकत्र किया गया। इसका उद्घाटन आसनसोल दुर्गापुर पुलिस आयुक्तालय के सीपी द्वारा किया गया। उपस्थित गणमान्य व्यक्ति में पुलिस अधिकारी अभिषेक मोदी, एसीपी सुकांतो बैनर्जी, आईसी सुदीप्तो प्रमाणिक, प्रवीर धर, तकनीशियन वीनसेन गुप्ता, चंद्रकांतरा सोराकर और कई अन्य लोग शामिल थे। और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। बोल रही हूँ, मेरा नाम इशिता भट्टाचार्य है। ये शाइन एकेडमी हम लोगों ने 2017 में स्टार्ट किया है। ये एकेडमी है स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज के लिए। जो स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज करने के बाद बच्चे लोग अपने पैर पे खड़ा हो सकते हैं, क्योंकि ये सारे कोर्सेज जो हम लोग करवाते हैं वो सारे जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज हैं। यहाँ पे हम लोग टैली, GST, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, एडवांस एक्सेल, हार्डवेयर नेटवर्किंग, मोबाइल रिपेयरिंग, ब्यूटिशियन, बेकिंग का कोर्सेज, पाइथन, C++, जावा, पर्सनालिटी मैनेजमेंट एंड स्पोकन इंग्लिश, ये सारे कोर्सेज हम लोग अभी यहाँ पे रन करवा रहे हैं। अगर कोई ये कोर्सेज सीखना चाहते हैं तो नीचे आप लोगों के साथ नंबर जा रहा है, आप लोग इसको कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ये सेंटर हम लोग का SBKY रोड में। दिल्ली पुलिस ने नुपुर शर्मा, नवीन जिंदल और सवा नकवी के खिलाफ और अन्य लोगों के खिलाफ दर्ज। दिल्ली पुलिस ने दो प्राथमिकी दर्ज की है, एक नुपुर शर्मा के खिलाफ और दूसरी उन लोगों के खिलाफ जिन पर लगातार विवादास्पद बयान देने का आरोप लगाया गया है। पहली प्राथमिकी नुपुर शर्मा, दूसरी में नवीन जिंदल, सादाब चौहान, सब नकवी मौलाना, मुफ्ती नदीम, अब्दुल रहमान, गुलजार अंसारी और अनिल कुमार मीणा के नाम हैं। पुलिस ने नुपुर शर्मा के खिलाफ धारा 153 दंगे भड़काने के इरादे से उकसाना, 295 किसी भी वर्ग के धर्म का अपमान करने के इरादे से पूजा स्थल को नुकसान पहुंचाना या अपवित्र करना और 505 सार्वजनिक शरारत के लिए बयान के तहत मामला दर्ज किया गया है। दिल्ली पुलिस के विशेष प्रकोष्ठ के इंटेलिजेंट फ्यूजन एंड स्ट्रेटेजिक ऑपरेशन इकाई द्वारा लोगों के खिलाफ विभिन्न समूहों को उकसाने और देश में सार्वजनिक शांति बनाए रखने के लिए हानिकारक स्थिति पैदा करने के लिए प्राथमिकी दर्ज की गई है। और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। एंजल विद्या मंदिर, अ श्योर वे टू सक्सेस। वी प्रोवाइड क्लासेस क्लास 8-10, क्लास 11-12, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, ग्रेजुएशन, ऑनर्स एंड प्रोग्राम। वी ऑल्सो प्रोवाइड ऑल टाइप्स ऑफ कॉम्पिटिटिव क्लासेस लाइक SSC, रेल, WBCS एंड स्टेट लेवल एग्जाम्स। फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन प्लीज कॉन्टैक्ट 9932864067 और 8116183079। आदमी ने किया पुलिस के सामने आत्मसमर्पण। अंतर जातीय विवाह के संबंध में बेटी की हत्या। पुलिस के मुताबिक हत्या सोमवार को मैसूर के पेरियापटना तालुक से हुई। पिता ने अपने बयान में कहा है कि वह अपनी बेटी के लिए एक दलित व्यक्ति के साथ संबंधों को लेकर नाराज थे। आरोपी की पहचान पेरियापटना के
कांगुड़ी गांव निवासी 45 वर्षीय सूरज के रूप में हुई है। पुलिस ने कहा है कि वह बोकालिका समुदाय से ताल्लुक रखता है, जिसे कर्नाटक में उच्च जाति मानी जाती है। उसकी बेटी का नाम शालिनी था और वह दूसरी PUC यानी कि 12वीं की छात्रा है। वह जिस लड़के से प्यार करती थी वह पड़ोस के कांगुड़ी गांव का रहने वाला था। वह दलित था। इस बात से नाराज होकर उसने उसकी गला दबाकर हत्या कर दी, मैसूर के एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने कहा। अधिकारी ने बताया है कि करीब एक महीने पहले शालिनी ने पेरियापटना पुलिस से शिकायत की थी। उसने दावा किया था कि वह रिश्ते को लेकर घर पर उत्पीड़न का सामना कर रही है और उसे पुलिस सुरक्षा की आवश्यकता थी। इस शिकायत के आधार पर स्थानीय पुलिस स्टेशन ने उसे मैसूर के सरकारी बालिका गृह में स्थानांतरित कर दिया। और अधिक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। बायोफिना, ड्रिंक हेल्दी स्टे हेल्दी, लीची फ्लेवर। फॉर ट्रेड इंक्वायरी मेल care@rkmgroup.in। कॉन्टैक्ट टोल फ्री नंबर 1800258 7060। पूर्व रेलवे का आसनसोल मंडल संपार दिवस का आयोजन। 14वें अंतर्राष्ट्रीय संपार दिवस के उपलक्ष्य में आसनसोल मंडल अपने क्षेत्राधिकार में गुरुवार को पूरे उत्साह के साथ 14वां अंतर्राष्ट्रीय संपार दिवस मनाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संपार दिवस मनाने के पीछे मूल उद्देश्य सड़क उपयोगकर्ताओं को रेलवे लाइन को पार करते समय पहले दोनों दिशाओं देखते हुए ध्यान से उसे पार करने के लिए प्रेरित करता है। यदि फाटक बंद है तो प्रयोगकर्ताओं को किसी भी तरह से संपार को पार नहीं करना चाहिए। संपार से गुजरते समय सभी को सतर्क रहना चाहिए क्योंकि क्षणिक लापरवाही घातक हो सकती है। आसनसोल मंडल के सभी 153 महत्वपूर्ण संपार फाटकों पर जागरूकता निर्माण अभियान चलाया जाएगा, जिसमें अधिकारी पर्यवेक्षक और संरक्षा परामर्शदातागण भाग लेंगे। जागरूकता निर्माण अभियान में नुक्कड़ नाटक, पर्चे का वितरण, सार्वजनिक घोषणा, बैनर का प्रदर्शन शामिल किया जाएगा। मोबाइल फोन के रिंगटोन भी संपार फाटक पर जागरूकता का संदेश प्रसारित करते हैं। दिन भर चलने वाले कार्यक्रम का उद्देश्य जन सामान्य में संरक्षा नियमों का पालन करने की आदत डालना है। और अब आ रही आज के SMS ऑफ द मोमेंट की। डोंट फॉरगेट व्हेन यू आर बिजी डाउटिंग योरसेल्फ समवन एल्स इज एडमायरिंग योर स्ट्रेंथ। झूठ बोलो, आप खुद पर शक करने में व्यस्त रहें। और आप खबरों का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का, लेकिन उससे पहले प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आवर YouTube चैनल एंड डोंट फॉरगेट प्रेस द बेल आइकन फॉर फर्दर नोटिफिकेशन।